अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है जैन और आज हम आपको दिखाएंगे ड्रोन की अनबॉक्सिंग। ये रहा ड्रोन, इसको आप खोलते हैं कैसा है। ये रहा हमारा ड्रोन, इसके नीचे पिन लगी हुई है। इसको हम निकाल लें। ये रहा हमारा ड्रोन, इसको रखते हैं इधर। अब इसकी बाकी चेक करते हैं एक्सेसरीज। ये है CF921। ये रहा इसका रिमोट, ये इसका रिमोट। इधर लगती है इसकी बैटरी। ये रहा इसका कैमरा। ये इसके लैंडिंग गेट्स, ये इसको लगाते हैं नीचे। ये इधर और ऐसे दूसरा लगेगा इस तरह, ये ऐसे। ये हो गया लैंडिंग गेट्स। ये हो गया स्टैंड मोबाइल, ये लगेगा इसके ऊपर मोबाइल को हैंग करने के लिए। ये हो गया चार्जर, इसको चार्ज करने के लिए ड्रोन के। इसके बाद ये हो गए एक्स्ट्रा पर जब टूट जाए फिर। अच्छा, इसको लगाते हैं कैमरा। कैमरा कैसे लगता है, कैमरा लगेगा इस तरह, ये नहीं, हाँ इस तरह ऐसे। और ये जो है ये आएगी इसके पिन इसके अंदर। पहले इसको तारें पिन लगाएं। ये लगेगी इसकी पिन और ऐसे लगेगा कैमरा। अब लैंडिंग गेट्स ये और ये, कैमरा लग गया, लैंडिंग गेट्स लग गए। इधर लगती है बैटरी जो कि हमें लगाए हुए हैं, सेल्स लगाए हुए हैं। उसके बाद ये यहाँ से खुलता है, ये इसकी रही बैटरी अंदर। ये ड्रोन की बैटरी, यहाँ से चार्जर लगता है। इसको करते हैं वापस बंद। ये रहा हमारा ड्रोन। तो व्यूअर्स, कैसी लगी आपको हमारी वीडियो। अब हम नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे कि ड्रोन उड़ता कैसे है, इसके फंक्शंस, इसके रिमोट के फंक्शंस, इसको उड़ा के दिखाएंगे नेक्स्ट वीडियो में।